एक ताकतवर किसान के पास एक सुंदर सफेद हाथी था, जिसके दो बच्चे भी सफेद और प्यारे थे। एक दिन घास काटने जब वो खेत से लौट रहे थे, एक बड़ा अजगर अचानक आया और दोनों बच्चों को एक पल में निगल गया। हाथी जोर से गरज उठा और धरती गूंज उठी। किसान ने बिना डरे अजगर का पीछा किया, लाठी से उस पर वार किया और धैर्य से उसका पेट काटा। धीरे धीरे दोनों बच्चे जिंदा बाहर आ गए। जब बच्चों ने कहा, हम दोनों जिंदा बच गए, पर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया, तो गांव में चुप्सी छा गई।